अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं रिजवान और वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल बकर पेट्स पर। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे लव बर्ड्स ब्रीड क्यों नहीं करते और लव बर्ड की ब्रीडिंग के लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरी है। लोग सामने देख रहे हैं एक फ़िशर की कॉलोनी लगी हुई है, ये मैंने अपने घर पे सेटअप लगाया हुआ है। तो इसमें मैंने 10 पेयर फ़िशर के छोड़े हुए हैं। जो कि सबसे पहली जो बात है वो ये होनी चाहिए कि ये लव बर्ड के जो पेयर होते हैं ये कंफर्म होने चाहिए। मेल फीमेल कंफर्म होगी तब ही वो ब्रीड करेगी। और दूसरी बात ये कि इनका मेल फीमेल का जो है वो बहुत मुश्किल से पता चलता है। ज़्यादातर लोग इनको हड्डी से पहचान लेते हैं। तो उसके अलावा कुछ लोग कहते हैं कि जो मेल है वो अपनी लेग्स थोड़ी क्लोज़ करके बैठता है और फीमेल थोड़ी टांगें खोल के बैठती है स्टिक पे। तो अब हम बात करते हैं ब्रीड की। अगर ये आपके कंफर्म ब्रीडर पेयर होंगे और इनकी एज जो है वो 7 माह से ऊपर होगी, यानी कि अडल्ट पेयर होंगे, तो ये ब्रीड ज़रूर करेंगे। क्योंकि कोई भी पेयर है अगर उसमें कोई किसी किस्म की विटामिन्स की कमी वगैरह नहीं है तो वो बहुत अच्छी ब्रीड करेगा, लेकिन टाइम आने पर ही ब्रीड करेगा। इनका जो ब्रीडिंग सीज़न है वो सितंबर से शुरू हो जाता है और ये जब तक ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती, यानी कि मई जून तक चलता है। उसमें ये 3 से 4 क्लच इजीली निकाल लेते हैं और एक जो पेयर है वो 4 से 6 एग्स ले करता है। ठीक है, और ये बहुत अच्छे ब्रीडर्स होते हैं और ये अपने बच्चे जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से फीड करवाते हैं और उनको पाल लेते हैं। ख़ास तौर पर लव बर्ड्स में जो फ़िशर हैं इनकी बहुत अच्छी ब्रीडिंग आती है देखने में। अभी आप लोग ये देख रहे हैं कि मैंने अपनी कॉलोनी की वीडियो बनाई है, ये मैंने अभी 15 दिन पहले ही सेट की है। और इसमें पेयर्स जो हैं ये लोकल ख़रीदे हैं मैंने, यहीं से बखर से ख़रीदे हैं, कुछ लैया से ख़रीदे हैं। तो अभी तकरीबन ये पेयर पेयर होके बैठे हैं, आपको नज़र भी आ रहे हैं। और इन्होंने अपनी अपनी जो मटकी है वो सिलेक्ट कर ली है और उसमें जा रहे हैं। और ये जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने इनको नेस्टिंग मटेरियल दिया हुआ है, ये नीचे से उठा के अपनी नेस्टिंग कर रहे हैं। कुछ जोड़ों ने नेस्टिंग कंप्लीट कर ली है और फीमेल्स जो हैं वो मटकी में टाइम लगा रही हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये 5 से 6 दिन में एग्स ले कर लेंगे। बाकी जैसे जैसे इनकी मज़ीद आगे प्रोग्रेस आती रहेगी मैं आप लोगों को दिखाता रहूँगा। इंशाल्लाह इनकी मज़ीद वीडियोस बना के अपने चैनल पर अपलोड करता रहूँगा, ताकि जो न्यू हज़रात हैं, जो लोग ये शौक़ करते हैं लव बर्ड्स रखने का, तो उनके लिए कुछ ना कुछ रहनुमाई हो सके। बाकी ये एक हॉबी भी है और कुछ लोग इसको बिज़नेस के तौर पे भी करते हैं। ये अपने अपने शौक़ की बात है कि आप उसको घरेलू तौर पे रख रहे हैं या बिज़नेस के लिए रख रहे हैं। ये एक बहुत अच्छा ब्रीडर पेयर है और इससे लोग बहुत प्रॉफिट कमा रहे हैं, क्योंकि हर पेयर 4 एग्स ले करता है, 4 से 6, और ये तकरीबन अपने बच्चे बहुत अच्छी तरीके से पालते हैं, जिसकी वजह से ये जो हैं बहुत अच्छे ब्रीडर्स कहलाते हैं। बाकी अगर ब्रीड नहीं करते तो उनका ये सीन है कि ये फीमेल्स के साथ भी पेयर लगा लेती हैं और एग्स ले कर लेती हैं। अगर 4 से ज़्यादा अंडे होंगे, 6, 8 या 10, तो आप समझ जाएं कि आपकी फीमेल के साथ लगी हुई है। ठीक है, तो उनमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, इसलिए मेल फीमेल का होना ज़रूरी है। बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह बताऊंगा इसका मेल फीमेल का डिफरेंस क्या है और कैसे मालूम कर सकते हैं आपके आया आपके पास जो पेयर है वो दोनों मेल हैं या मेल फीमेल हैं या दोनों फीमेल्स हैं। उसमें आपको क्लियर डिफरेंस पता चल जाएगा और आप जो न्यू पीपल्स हैं जो लव बर्ड्स रखना चाहते हैं उनको पता चल जाएगा कि इनकी पेयरिंग कैसे करनी है। कि फ्रेंड्स लव बर्ड 2 तरह के होते हैं, एक रिंग बर्ड होता है जिसकी आंख में रिंग होता है और एक नॉन रिंग बर्ड होता है। यानी कि जैसे फिशर है ये रिंग बर्ड है और लटीनो जो है वो नॉन रिंग बर्ड है। इनका आपस में कभी भी पेयर मत लगाएं, क्योंकि इनके जो नेक्स्ट जितने भी चिक्स आएंगे आपके पास वो ब्रीड के काबिल नहीं होंगे। बाकी मैं नेक्स्ट आपको इंशाल्लाह इनके बारे में हर तरह की वीडियो बना के दिखाता रहूँगा और अपनी कॉलोनी की प्रोग्रेस भी बताता हूँ आपको। जैसे जैसे इनकी प्रोग्रेस आएगी तो मैं आपको इंशाल्लाह चेक करवाता रहूँगा। बाकी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।